अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ ओकी KMG14, वन ऑफ द बेस्ट बजट गेमिंग कीबोर्ड जो कि सिर्फ 6000 में आता है। और 6000 में दिस कीबोर्ड इज़ लिटरली वर्थ बाइंग। और मैं अभी आपको इसको अनबॉक्स करके दिखाता हूँ और रीजंस बताता हूँ क्यों ये 6000 में वर्थ बाइंग है। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू हसन टेक। आउट ऑफ द बॉक्स ये कोई कीबोर्ड कुछ ऐसा दिखता है जो कि काफ़ी ही प्रीमियम दिखता है। दिखने में ये कीबोर्ड 100% प्रीमियम कीबोर्ड लगता है। 15-20 हज़ार वाले कीबोर्ड ऐसे दिखते हैं। और ये कीबोर्ड फुल RGB है। कोई सॉफ्टवेयर सपोर्ट नहीं है, बट इसकी RGB बहुत क्लीन है और फंक्शन की से ही कंट्रोल हो जाती है। यू कैन लिटरली कंट्रोल ऑल द RGB मोड्स फ्रॉम दीज बटन्स। ठीक है, ये चेक करें। अगर बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो ये पूरा कीबोर्ड प्लास्टिक का बना है, बट बहुत ही अच्छे प्लास्टिक का है, बहुत ही हैवी। कम से कम 1 किलो का ये कीबोर्ड होगा, मे भी ज़्यादा हो। तो अगर तो बिल्ड क्वालिटी और ड्यूरेबिलिटी की बात है तो आप ये देखें, पूरा जोर लगा रहा हूँ, कोई फ्लैक्स नहीं है इसके अंदर या कोई भी इसके अंदर वो नहीं है कि बुरी बिल्ड क्वालिटी हो एंड ऑल दैट स्टफ। अगर स्विचेस की बात करें तो दिस कीबोर्ड कम्स विद रेड स्विचेस, और इसमें ऑक्की ने अपने कस्टम मेड ऑक्की के रेड स्विचेस लगाए हैं जो कि कुछ ऐसा साउंड करते हैं। फॉर मी दिस साउंड इज रियली सेटिस्फाइंग फॉर अ कीबोर्ड जो मॉडर्न नहीं है, जिसमें कोई भी आपने चेंजेस नहीं किए। आउट ऑफ द बॉक्स आपको ये काफ़ी ही बॉक्सी और खूबसूरत साउंड देता है। एंड फॉर द प्राइस पॉइंट ऑफ ओनली 6000 रुपीज़, I'd say this thing is literally 100% recommendable, or you should buy this one. Like, I really like the RGB. The RGB is great. The build quality of this thing is great, and the key pressing that experience, it is also really great. And look at me typing on this thing. आपको सारे मल्टीमीडिया कंट्रोल्स यहाँ पे दिए गए हैं, वॉल्यूम अप डाउन और गाना आगे पीछे करने के लिए, और कुछ एक्स्ट्रा कंट्रोल्स वो कैलकुलेटर एंड ऑल द स्टफ भी यहाँ पे दिया गया है। आप विंडो लॉक भी कर सकते हो और यहाँ से ब्राइटनेस कम ज़्यादा भी कर सकते हो, लाइक ओके। और जो ब्राइटनेस मोड्स हैं उनकी आप स्पीड भी ज़्यादा कम कर सकते हो, लाइक ये अब जैसे स्लो हो जाएगी, इसे फास्ट हो जाएगी। सो दिस इज इट फॉर द रिव्यू। इट वॉज अ क्विक रिव्यू, ताकि आप बोर भी ना हो, आपको चीज़ के बारे में पता भी चल जाए। तो अगर आप बाई करना चाहते हैं, यू शुड विजिट आवर वेबसाइट hasantek.pk, और आप हमें व्हाट्सएप पे रब्ता भी कर सकते हो। थैंक यू फॉर वॉचिंग बॉयज़, अल्लाह हाफिज़।